जैन यदि आपके घर में किसी को खांसी हो रहा है, तब इस सिरप का उपयोग करते हैं। इस सिरप का नाम है टॉरेस। कंपोजिशन की बात करें तो डिफाइन हाइड्रामेड इसमें 12.5 mg मिलता है। टर्पिन हाइड्रेट इसमें 7.5 mg मिलता है। अमोनियम सिट्रेट इसमें 125 mg मिलता है। सोडियम सिट्रेट इसमें मिलता है 55 mg। ये सभी प्रकार के खांसी जैसे ड्राई कफ, स्मोकर कफ, वोपिंग कफ, क्रॉनिक कफ, पोस्ट सर्जन कफ, सभी प्रकार के खांसी, या फिर सूखा हो चाहे गीला हो, सभी प्रकार के खांसी, बलगम वाली खांसी में इसका उपयोग किया जाता है। इसकी डोज की बात करें तो बच्चों में ये 5 ml करके इसका 3 टाइम का डोज दिया जाता है और बड़ों में इसका 10 ml करके 3 टाइम का डोज दिया जाता है। इसकी प्राइस की बात करें तो 138 रुपये में 100 ml का सिरप मिलता है। और कंपनी की बात करें तो टॉर्क कंपनी द्वारा बनाया जाता है।